अरे अरे बच्चों, ये देखो देखो, यहाँ पर देखो 3 डंपर खड़े हैं। देखो बच्चों देखो, ये क्या, ये देखो कौन सी जेसीबी है बच्चों। ये देखो, ये तो देखो चैनल वाली जेसीबी है। बच्चों ये सब खड़े होकर यहाँ पर क्या कर रहे हैं। अरे बच्चों ये क्या, ये देखो ये रास्ते में क्या है इनके आगे। अरे बच्चों ये देखो, ये तो देखो किसी जेसीबी का देखो मिट्टी खोदने वाला देखो बाकेट है। लेकिन बच्चों यहाँ पर क्या कर रहा है। बच्चों जेसीबी तो यहाँ पर खड़ी है बच्चों, लेकिन इस जेसीबी का ये बाकेट तो नहीं है बच्चों। यहाँ पर लगता है कोई एक और जेसीबी थी जो यहाँ से गायब हो गई है। चलो चलो बच्चों, एक काम करते हैं, उसको ढूंढने चलते हैं। चलो चलो, इसको हम इस बाकेट को अपने इस डंपर में लोड कर लेते हैं। ये देखो, वाह देखो देखो बच्चों देखो, इस ट्रक में हमने बाकेट को लोड कर लिया। चलो चलो बच्चों, इस डंपर से हम इसको ढूंढने चलते हैं, कहाँ गई आखिर इसकी जेसीबी। चलो चलो ड्राइवर, तुम आगे चलो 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 ढूंढने चलते हैं। अरे रुको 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 ड्राइवर, बच्चों ये देखो देखो, रास्ते में देखो खड्डा मिल गया। अरे बच्चों ये देखो, यहाँ पर क्या चीज है। देखो देखो बच्चों देखो, ये टायर एक है, ये देखो यहाँ पर देखो 2 टायर है बच्चों। ये देखो क्या चीज है। चलो चलो भाई तुम पीछे चलो। वाह देखो देखो बच्चों, चलो चलो इसको हम मिट्टी हटाकर देखते हैं क्या चीज है। चलो चलो बच्चों, हम मिट्टी को हटा रहे हैं। ये देखो देखो यहाँ पर क्या चीज है। चलो चलो भाई, मिट्टी को जल्दी जल्दी हटाते हैं और चेक करते हैं बच्चों ये क्या चीज है। देखो देखो मिट्टी में दबा हुआ है। अरे अरे बच्चों ये देखो देखो, ओ ये बच्चों देखो देखो, ये तो जेसीबी है। ये देखो देखो, बहुत मिट्टी से तो ये भर गई है बच्चों। यहाँ पर मिट्टी के अंदर क्या कर रही थी। देखो देखो, अरे बच्चों ये अपनी जेसीबी है क्या जो गायब हो गई है। नहीं नहीं बच्चों, ये शायद, चलो चलो एक काम करते हैं, चेक करते हैं। ये देखो देखो, चलो चलो। अरे बच्चों ये देखो, इसका देखो बाकेट आगे का लगा है, और बच्चों देखो यहाँ पर पीछे का भी बाकेट लगा है। बच्चों ये जेसीबी नहीं है जिसको हम ढूंढ रहे हैं, ये जेसीबी छोटा है, अपना जेसीबी बहुत बड़ा था। चलो चलो इसको हम इसमें लोड करते हैं। बच्चों ये देखो देखो, चलो चलो एक काम करते हैं, इस रोड को हम बना देते हैं इसी जेसीबी से। चलो चलो भाई, ये देखो देखो देखो, वाह चलो चलो बच्चों, चलो इसलिए बनाते हैं। यहाँ पर सड़क में बहुत खड्डा हो गया। चलो चलो भाई, चलो चलो जल्दी जल्दी हम इसको बनाते हैं। ये देखो देखो देखो, चलो चलो भाई तुम इधर चलो। बच्चों यहाँ पर देखो, जेसीबी ने इस रास्ते को बना दिया। चलो चलो भाई, हम अपने जेसीबी को ढूंढने चलते हैं। चलो आगे, चलो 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 आगे। देखो रास्ते में तो एक बहुत बड़ा खड्डा है, और बच्चों यहाँ पर देखो एक कुछ और गिरा है। देखो गाड़ी देखो, इसमें भी देखो 4 टायर हैं। बच्चों हम देखो जेसीबी ढूंढने जा रहे हैं, देखो रास्ते में क्या क्या मिल जा रहा है। चलो चलो बच्चों, इसको सीधा करते हैं, क्या चीज़ है। अरे बच्चों ये देखो, ये तो देखो जेसीबी है बच्चों। चलो चलो इसको हम साइड निकालते हैं। चलो चलो बच्चों, ये देखो देखो, चलो वो इसको पहले साइड निकालें। वाह देखो देखो बच्चों देखो, जेसीबी तो निकल गई, लेकिन बच्चों ये देखो, इसका देखो बाकेट आगे का गायब है बच्चों। इसका जो बाकेट पता नहीं कहाँ गया। चलो चलो इसमें देखते हैं। बच्चों देखो, इसका बाकेट इसमें भी नहीं है, इसका देखो बाकेट पता नहीं कहाँ चला गया। अरे रुको रुको ड्राइवर, बच्चों ये देखो, हमने देखो बाकेट में लोड किया था इस ट्रक में बाकेट को। देखो देखो, ये शायद इसी का बाकेट है। चलो चलो बच्चों, इसको लगाते हैं। हाँ बच्चों ये देखो, बिल्कुल इसी तरह है। देखो देखो बच्चों, अपनी ये देखो जेसीबी मिल गई है। चलो चलो एक काम करते हैं, इसको हम इसमें लगा कर फिट करते हैं और अपनी जेसीबी को लेकर चलते हैं। बच्चों ये देखो देखो देखो, इस जेसीबी का देखो पीछे का भी बाकेट लग गया, और देखो आगे का भी। देखो देखो बच्चों, पूरी जेसीबी कंप्लीट हो गई। चलो चलो बच्चों, अपनी जेसीबी को हम लेकर चलते हैं ट्रक के पास। चलो चलो ड्राइवर, तुम आगे चलो। चलो ये देखो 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 बच्चों, देखो जेसीबी चली जा रही है। वाह देखो देखो बच्चों, देखो ट्रक है। चलो भाई तुम भी आगे चलो, चलो हम चलते हैं आगे। चलो चलो बच्चों, चलो चलो। बस बस रुको रुको बच्चों, ये देखो देखो देखो, एक यहाँ पर जेसीबी है, और देखो डंपर है। देखो आपने देखो, यहाँ पर जो डंपर ढूंढने गया था जेसीबी को, ये देखो जेसीबी आ गई और मिल भी गई। चलो चलो बच्चों, एक काम करते हैं, इन सबको हम साइड में लगाते हैं, यहाँ पर खड़ी करते हैं। बच्चों ये देखो देखो देखो, ये जेसीबी देखो, ये देखो, वाह देखो देखो बच्चों देखो, ये जेसीबी लग गई। चलो चलो बच्चों, इस डंपर को हम साइड करते हैं। चलो चलो भाई, ये चलो चलो, ये देखो देखो देखो, वाह ये देखो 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 भाई, तुम आगे पीछे जाओ। चलो चलो चलो, ये देखो देखो देखो, चलो पीछे जाओ। बच्चों ये देखो देखो, सभी डंपर और यहाँ पर जेसीबी देखो लग गए। देखो देखो, वाह।